शेयर प्रश्न नंबर एक अपने मित्र को निबंध लेखन प्रतियोगिता में प्रथम आने पर बधाई पत्र आपको लिखना होगा तो उत्तर आएगा सबसे पहला हम उसका शुभम सरदार मार्ग राजकोट चौदह जनवरी दो हजार छब्बीस प्रिय मित्र रियाज कल दीदी के पत्र से ज्ञात हुआ कि अंतर विद्यालय निबंध प्रतियोगिता में तुम्हें प्रथम पुरस्कार प्राप्त हुआ है ये सम्मान पाने के लिए बहुत-बहुत बधाई बहुत भाषा के प्रश्न पत्र हल करने में तुम हमेशा अव्वल रहे हो न जाने कितनी सूक्तियां और काव्य पंक्तियां तुम्हें कंठस्थ है इनका उपयोग कर निबंध लेखन में तुम सदा ही बाजी मार लेते हो इस प्रतियोगिता में भी तुमने इसी कला कौशल का प्रयोग किया होगा सचमुच तुम्हारे इस योग्यता की जितनी प्रशंसा की जाए इतनी कम है हो सके तो अपना ये निबंध फेक से भेज देना पुनः बधाई के साथ तुम्हारा मित्र जय चौधरी प्रश्न नंबर दो निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन करके उन्हें वाक्य में प्रयोग कीजिए दास तो दासी वाक्य मीरा अपने को कृष्ण की दासी मानती थी धोबी तो धोबीन धोबीन कपड़े स्त्री करने के लिए ले गई है स्वामी तो स्वामिनी उसे स्वामिनी होने का गर्व नहीं है विद्वान तो विदुषी सरोजिनी नायडू एक विदुषी महिला थी बाबू तो बबू आईन बबू आईन बिना बुलाये आ गई है बूढ़ा तो बुढ़िया बुढ़िया के फैसले को सब ने मान लिया तो शेर तो शेरनी वाक्य आएगा शेरनी अपने बच्चों के साथ खेल रही है पंडित तो पंडिताइन पंडिताइन ने प्रश्नों के सही उत्तर दिए भैंस तो भैसा भैंसा जोतने के काम आते हैं लेखक तो लेखिका दीदी लेखिका बनना चाहती है प्रश्न नंबर निम्नलिखित शब्दों का वचन परिवर्तन करके उन्हें वाक्य में प्रयोग कीजिए गमला तो गमले बहुवचन हो गया गमले एक कतार में लगा दिए हैं। माला तो मालाएं ये मालाएं बहुत अच्छी हैं कहानी तो कहानिया आपने दिलचस्प कहानियाँ सुनाई तिथि तो तिथिया कुछ तिथिया बहुत शुभ होती है डिबिया तो डिबिया ये डिबिया खाली है चूड़ी तो चूड़िया मुझे हरी चूड़िया अच्छी लगती है सहेली तो सहेलिया दीदी ने अपने जन्म दिवस पर सहेलियों को बुलाया सेना तो सेनाएं दोनों ओर की सेनाएं युद्ध के लिए तैयार है चीज तो चीजें आजकल सभी चीजें महंगी हो गई है वस्तु तो वस्तुए पिताजी कुछ वस्तुएं लाना भूल गए प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित इकाइयों को पढ़कर उनमें से आपको जीवन में उतारने जैसी कौन कौन सी बातें अच्छी लगी इनकी सूची तैयार कीजिए इकाई नंबर चार और तीन पहला हम देखेंगे कि कुछ राष्ट्रीय नेताओं के जीवन और कार्य के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए पुस्तकालय का उपयोग करके हस्तलिखित अंक आप तैयार कर सकते हैं इकाई नंबर तीन मत बाटो इंसान को सभी मनुष्य में समानता की भावना एकता की भावना मिलजुल कर रहने की भावना मत बाटो इंसान में हमें बताया गया है तो विद्यार्थी मित्रों हम सभी वसुधैव कुटुम्बकम की भावना से आगे बढ़ना चाहिए इकाई नंबर चार कर्मयोगी लाल बहादुर शास्त्री तो भाग्य के बजाय अपने चिंतन और कर्म पर विश्वास रखना बिना फल की आशा के कर्म करना अपने उद्देश्य के प्रति दृढ़ आस्था रखना इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए कर्म करना तथा इस कर्म के प्रति संपूर्ण समर्पण भाव होना विनम्रता सादगी और सरलता तो आत्मसंयम अधिकारों की अपेक्षा कर्तव्य पर अधिक ध्यान देना विद्यार्थी मित्रों આ પ્રકારના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરી તમારા મિત્રો સુધી વિડીયો શેર કરવાનું ભૂલશો નહીં વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પ્રકારના સોલ્યુશન મેળવવા માટે અહીં આપેલી સ્ક્રીન ઉપર ક્લિક કરીને સોલ્યુશન મેળવી શકો છો